वालेकुम। अच्छा, ये लेंस वॉश मशीन आ गई है। ठीक है, ये चार्ज होगी। इसके अंदर सेल नहीं डलेंगे। सेल वाली भी है, इसमें और भी आर्टिकल्स हैं। ये मशीन ऑन कर दी। इसमें टाइमर भी है 1 मिनट का और 2 मिनट का। इसको जैसे चला दिए, इसके अंदर लेंसेज डाल दिए और जो लेंस का क्लीनर है, ये क्लीनर इसके अंदर डाल दिया। क्लीनर इसके अंदर 15 से 20 ड्रॉप डाल दिए। उसके बाद इसको चला के या बंद कर दें या ना बंद करें, पर रहने दें। ये जो थोड़ी थोड़ी देर बाद आप देखेंगे, ये सारी लेंस की डस्ट जो है वो सारी बाहर निकाल देगी। और इसके अंदर आप अपने फ्रेम्स, सनग्लासेस भी वॉश कर सकते हैं।